हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर फ्रूट प्लांट नर्सरी। दोस्तों आप देख रहे हैं बनाना मैंगो का मादा प्लांट। देखिए, बनाना मैंगो का ये 2 साल के मादा प्लांट है। 2 साल के मादा प्लांट पर देखिए फ्रूट सेट हुआ है। देखिए बहुत अच्छे से फ्रूट, देखिए बहुत भर भर के फ्रूट आ रहा है। ऊपर से नीच तक ये फ्रूट सेट हुआ है। तो आपको ज़रूरत है तो हमारे से ये जो बनाना मैंगो का प्लांट्स आप हमारे से मंगा सकते हैं। दोस्तों हमारा नर्सरी कोलकाता में है। हमारे पास ऑल इंडिया होम डिलीवरी की सुविधा भी है। दोस्तों आपको मैंगो का किसी भी वैरायटी का प्लांट्स की ज़रूरत है तो हमारे से आप ज़रूर संपर्क करिए। जय हिंद।